एबे भी आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पाणीपाग को नहीं एक बड़ खबर सामना को आसी। सूचना अनुसार 5 जिला को कुआपथर सह प्रबल वर्षा अलर्ट। अधारू अधिक जिले में कालबैसाखी संभावना। प्रबल वर्षा नहीं ऑरेंज अलर्ट जारी होइछि। कुआपथर सह प्रबल वर्षा नहीं 5 जिला को चेतावनी जारी करछि पाणीपाग विभाग। सही जिला गुड़िक मध्य मयूरभंज, केन्दुझर, कंधमाल और गजपति सामिल रही। तेबे आसंतु आजिर पाणीपाग विस्तृत खबर पर नजर पकाइबा, किंतु ता पूर्वरु वीडियो को गोटे लाइक करंतु एवं वीडियोटी को आपण मानक सांगसाथी मानक बहु मात्रा रे शेयर करंतु। जदि आम चैनल रे आपण प्रथम थर वीडियो देखुचंती ताहले एबे ही चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे थिबा बेल आइकन को प्रेस करी ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखंतु, जहा द्वारा आगो को एमिति पाणीपाग संबंधी लेटेस्ट अपडेट आपण माने सर्वप्रथम आम चैनल माध्यम रे पाई परिबे। पाणीपाग विभाग पक्षरु प्रकाशित रिपोर्ट अनुसार गरम कम बर्षिब बेसी। आज पई प्रबल वर्षा नहीं ऑरेंज अलर्ट जारी होइछि। कुआपथर सह प्रबल वर्षा नहीं 5 जिला को चेतावनी जारी होइछि। सही जिला गुड़िक मध्य मयूरभंज, केन्दुझर, कंधमाल, गंजाम और गजपति सामिल रही। बाकी 5 जिला को झड़ तोफान नहीं ऑरेंज वार्निंग जारी करछि पाणीपाग विभाग। सुंदरगढ़, अनुगुल, ढेंकानाल, बौद्ध और नयगढ़ रे बिजुली घड़घड़ी सह 50 रु 60 किलोमीटर बेगर पवन बही पारे। सही बड़ी 17 जिला को कालबैसाखी नहीं येलो अलर्ट जारी होइछि। आज गरम कम बर्षिब बेसी। 5 जिला को कुआपथर सह प्रबल वर्षा नहीं अलर्ट। अधारू अधिक जिले में कालबैसाखी संभावना। झड़ तोफान नहीं 5 जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी होइथिबा बेले 17 जिला को कालबैसाखी वर्षा नहीं येलो अलर्ट जारी करछि पाणीपाग विभाग। तेणु आपण मानको अनुरोध एथि प्रति सतर्क रुहंतु।